हेलो दोस्तों। आज हम देखने वाले हैं बहुत ही अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे टॉयज। देखिए सबसे पहले देखते हैं। वाओ, ये स्विमिंग पूल में क्या कर रहे हैं? ये तो नहा रहे हैं बड़े प्यार से। देखिए वाओ, डुप चुप करके नहा रहे हैं ये तो। देखिए वाओ, फुल मज़े ले रहे हैं। अरे वाह, ये तो छोटू वाला तो छोटू गुड्डा तो बहुत ही आनंद ले रहा है। वाओ, ये देखिए गाइज, वाओ कितना प्यारा खिलौना मिल गया हमको तो यहाँ पे खेलने के लिए। देखिए वाओ, ये है क्या? ये तो सियार है। वाओ वेरी नाइस गाइज। वाओ देख, इसको तो हमने बांध रखा है रस्सी से। वाओ, और देखिए, अरे वाह, ओ नो, ये क्या हो रहा है? ये तो हमको मिल गया, वाओ खरगोश मिल गया, रैबिट। वाओ बड़ा प्यारा है गाइज ये तो। देखिएगा गाइज, वाओ वेरी नाइस। अरे वाह, ये क्या डक? ये तो बतख है बच्चों। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छे तरीके से तैर रही है इसमें। देखिए वाओ, अरे वाह, यहाँ तो रैबिट भी नहा रहा है। वाओ, अरे हम देखते हैं, अरे ये तो रैबिट, अरे अरे अरे, ओ नो नो नो, ये तो इसका बतख का बच्चा है छोटा सा। वाओ गाइस, देखिए छोटा सा बतख का बच्चा। वाओ, अरे इस बतख के तो कई बच्चे हैं। अरे एक यहाँ पे छुप रहा है। वाओ वेरी नाइस गाइस। ओ हो, ओ नो नो नो, इसको भी हम यहाँ पे रख देते हैं। देखिए, इसने तो अपने ऊपर ही बिठा लिया तीन बच्चों को। वाओ वेरी नाइस गाइस, देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये तो। वाओ, ओ नो, देखिए छोटा सा बतख का बच्चा। वाओ कितना प्यारा है ना गाइज। अरे ये तो देखिए बतख, ये तो नीचे गई। वाओ, अरे वाओ, ये तो बहुत अच्छे से तैर रही है। देखिए कितनी प्यारी है गाइज ये तो। वाओ वेरी नाइस। देखिए ये तो कैसे नहा रही है। वाओ, अरे वाह। दोस्तों, इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। वाओ देखिए, ये देखिए, वाओ कितना प्यारा गुड्डा है। अरे वाह, ये तो कंगारू है, इसके सामने तो बच्चा भी बैठा हुआ है इसका। वाओ कितना प्यारा है ना गाइस, देखिए। वाओ वेरी नाइस। ओहो, देखिए गाइस कितना प्यारा प्यारा। और देखिए यहाँ पे हम लाते हैं नए खिलौने। देखिए गाइस, इनको भी निकाल देते हैं। अरे वाह, ये तो मिल्क, ये तो दूधी है, इसके लिए दूध पीने के लिए। वाह, ये मिल गया छोटा सा बेबी। ओहो, वो कितना प्यारा है, ये तो नहाने के लिए जा रहा है। ये बेबी का दूध पीने का दूधी है गाइस। वाओ, देखिए गाइस कितने प्यारे प्यारे टॉयज हैं। इसमें से और निकालते हैं हम। वाओ, एक और बेबी आ गया गाइस यहाँ पे तो। देखिए कितना प्यारा है ना। अरे ये तो दोनों नहाने के लिए आए हुए हैं। देखिए कैसे नहा रहे हैं डुबकी लगा के। वाओ वेरी नाइस गाइस। देखिए वाओ, अरे वाह, ये तो दूध पीने का दूधी है इसका, बेबी का। वाओ देखिए गाइस कितना प्यारा है ना। अरे वाओ, अरे वाओ। दोस्तों, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। देखिए गाइज, इसमें और बहुत सारे खिलौने देखते हैं हम। देखिए वाह वेरी नाइस गाइज। देखिए, अरे वाह, ये तो और डक के बच्चे देखिए छोटे छोटे। वाह, अरे इसने तो अपनी कमर पे बिठा रखा है। अरे ये तो डुबकी लगा लगा के नहा रहे हैं गाइज। देखिए वाह, तैर तैर के कितने प्यारे हैं ना गाइज। देखिए स्विमिंग पूल में नहाने के लिए आए हुए हैं ये तो। अरे वाह वेरी नाइस गाइज। अरे वाह वाह, ओ नो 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 नो, बेबी ये क्या हो रहा है? ये तो बहुत सारे टॉयज नहाने के लिए आए हुए हैं इसमें। वाह वेरी नाइस। देखिए, ओ हो, कितनी सारी बतख घूम रही हैं इसमें तो। ये तो नहाने के लिए। अरे अरे अरे, ये तो इसमें बैठ गए, फिर से गिर गए, फिर से बिठा दिया। वाह वेरी नाइस गाइज। अरे वाह वाह, छोटी डक को बिठा लिया बतख ने अपने ऊपर। वाह वेरी नाइस गाइज। देखिए कितनी प्यारी डक है ये तो, कितनी प्यारी है ना गाइज। वाह, देखिए गाइज कितनी प्यारी बतख है ये तो। वाह वेरी नाइस। अरे वाह, देखिए गाइज, इसमें हम इसके बच्चे को बिठा देते हैं। छोटे छोटे बच्चे हैं इस बतख के। वाह, देखिए कितने प्यारे हैं ना गाइज। अरे वहाँ पे तो बेबी आ गया। देखिए बेबी आ गया बतख के बच्चे को लेने के लिए। देखिए गाइज, अरे वाह वाह, ओ नो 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 नो, बेबी आपको नहीं देंगे हम। अरे ये तो नहाने लगे, बेबी तो तैर गए, तैर तैर के नहा रहे हैं पानी में। अरे वाह, देखिए गाइज,
दोस्तों इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। देखिए अब आ चुकी है जेसीबी, ये निकालेगी बतख के बच्चे को। ओहो ये तो डूब रहा है गाइस, देखिए। अरे जेसीबी वाले भैया ने ओहो हो बतख के बच्चे को देखिए उठा लिया है जेसीबी से। वाह कितना प्यारा है, इसको बचा लिया है। अरे वाह जेसीबी वाले भैया, आपने तो इस बतख के बच्चे को बचा लिया, नहीं तो ये बेचारा